तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर चंदन। मैं होम्योपैथिक स्पेशलिस्ट हूँ। मैं ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जिनको खांसी की समस्या है। मैं इस वीडियो में आपको एक मेडिसिन के बारे में पूरा जानकारी दूंगा, साथ में बताऊंगा कि उसके पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ जो कि आपके घर में अवेलेबल चीज़ है, जिसकी मदद से आप कितनी भी पुरानी खांसी की समस्या हो, मतलब समझ रहे हैं, कितनी भी पुरानी खांसी की समस्या हो, इसको अगर आप यूज़ करते हैं डेफिनेटली आपको इम्प्रूवमेंट मिलेगा ही मिलेगा। ये मेरी पर्सनल गारंटी है, ठीक है। बट ये देखो, खांसी मोस्टली हमें ड्यू टू कुछ भी इरिटेशन होता है गले में या लंग्स में या और कोई एयरवेज वगैरह में, तभी हमें ज़्यादा आती है, ठीक है। और जो हम बता रहे हैं वो आपके घर में ईजिली मिल जाएगा, बहुत ही सस्ता है, बहुत ही आसानी से मिल जाता है, लगभग सभी के घर पे रहता है। पर आपको उसमें थोड़ा ये है कि आपको काला वाला जो गुड़ होता है, गुड़ जो खाने वाला गुड़ होता है, उसी को आपको लेके आना है, ठीक है। अगर नहीं है तो, अगर है तो कोई बात ही नहीं है। उसको आपको लगभग एक पीस छोटा वाला, लगभग इतना हो जाए, उसको रोज़ लगभग खाइए, ठीक है। अगर एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते खाते हैं, डेफिनेटली आपकी जितनी भी पुरानी खांसी की समस्या हो, डेफिनेटली आपको इंप्रूवमेंट मिलेगा ही मिलेगा। देता हूँ तो मेरी फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा। देखो, हमारे जब खांसी की समस्या हमें ज़्यादा बढ़ती है तो बहुत ज़्यादा हमें क्या बोलते हैं, फास्फोरस की कमी होती है। फास्फोरस एक कंटेंट पाया जाता है, केमिकल कंपाउंड है, जो कि हमारी बॉडी में अगर मेडिकल टर्मिनोलॉजी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो होता है, ठीक है। तो फास्फोरस की मात्रा गुड़ में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। तो अगर आप गुड़ खाते हैं तो फास्फोरस की मात्रा पूरी होती है, जिसकी वजह से आपको जो खांसी की समस्या बनी रहती है जनरली वो ठीक हो जाती है विदाउट एनी साइड इफेक्ट, ठीक है। मैं डिफरेंट देखो, अब मेडिसिन की बात कर लेता हूँ, जो कि अगर आप कितनी भी पुरानी खांसी हो, मैंने इसका पर्सनल एक्सपीरियंस किया है। ये होम्योपैथिक की दवा है, वीजल मिक्सचर, जो कि वीजल कंपनी द्वारा बनाया जाता है। बहुत ही बढ़िया और ट्रस्टेड ब्रांड भी है और बहुत बढ़िया इफेक्ट देती है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों पे इसको पर्सनल एक्सपीरियंस किया है कि इतना बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है। अगर सिंगल इसको भी आप यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। मतलब कितनी भी पुरानी खांसी की समस्या हो, डेफिनेटली इसको यूज़ करने के बाद आपको ये नहीं कह सकते आपको फ़ायदा नहीं मिला है, ठीक है। मेडिसिन देखो, इसको 2 पैक आते हैं, 120 ml का पैक आता है, एक आता है 450 ml का। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, काफ़ी टाइम से प्रॉब्लम है, तो आप बड़ा वाला लीजिए, छोटा वाला मत लीजिएगा। मैं आपको इंडिकेशन के बारे में बता दूं तो इसमें साफ साफ उन्होंने लिखा है, छाती में अगर घड़घड़ाहट, मतलब बहुत ज़्यादा बलगम बना हुआ है और आपको ऐसा लगता है घड़ घड़, मतलब जितनी बार करते हैं आपको घड़घड़ाहट, मतलब ऐसा साउंड सुनाई देता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा बलगम बना रहता है। खांसी का प्रॉबल बैग, मतलब बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, मतलब फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोग बताते हैं इतनी ज़्यादा खांसी आती है, उनका सीना दर्द करने लगता है, चेहरा दर्द करने लगता है। उस केस के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होम्योपैथिक की ये दवा है, ठीक है। अगर आपको गले में सूजन आ जाती है, क्योंकि मोस्टली सूजन आ जाती है जिसकी वजह से खांसी बार बार हमें आती है, तो उस केस के लिए भी इसका बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उसको चीज़ को कम करने के लिए। अगर आपको ब्रीथलेसनेस का प्रॉब्लम होता है, मतलब सांस फूलने लगती है खांसी की वजह से, तो भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होम्योपैथिक की दवा है, ठीक है। अगर इसमें मैं बताऊं, ये एक पेटेंट ड्रग है, तो इसमें कुछ मेडिसिन हैं जिनके अकॉर्डिंग इसको बनाया गया है, तो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट मेडिसिन है एस्पेडोस्पर्मा, ब्राइनिया एल्बा, हाइड्रास्टिस्कैन, आयोडम, इपिकाग, जस्टिसिया और स्टैम्बुकस नागरा, सिनेगा, ठीक है। ये सारी चीज़, ये मेडिसिन इसको मिला के इसको बनाया गया है और इसका कॉम्पोजिशन बहुत ही बढ़िया है। सारी मदर टिंचर पावर में मिलाया गया है, तो मतलब ये है कि मूल अर्क से मोस्टली बनाया गया है, जिसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है। मतलब किसी भी टाइप की खांसी हो, इसको आप यूज कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, तो आपको, अगर एडल्ट हैं, आपकी लगभग 15 साल से 20 साल की एज है, उससे या कम है, मेडिसिन को यूज़ कैसे करना है, प्रयोग करना है, उसके बारे में आपको बता देता हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, बहुत ज़्यादा सीवियर खांसी की प्रॉब्लम हो रही है, तो कम से कम 3 से 4 बार, 4 से 5 बार आप ले सकते हैं, 2-2 घंटे पे ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो अगर धीरे धीरे कम होता जाता है तो इस हिसाब से डोज भी घटा सकते हैं। दिन में 3 बार कर दीजिए, फिर 4 बार, मतलब पहले 4 बार कर दीजिए, फिर 3 बार, फिर दिन में 2 बार, ठीक है। ऐसे करते करते दवा को बंद कर देना है। मतलब लगभग आपको 5 ml एक बार में पीना है। 5 ml का एक ढक्कन आता है, उससे आप लगभग 5 ml अगर एक गुनगुने पानी में डाल के अगर पीना चाहें तो वो और सबसे बढ़िया रहता है। तो गुनगुने पानी में आप लगभग आधा ग्लास गुनगुना पानी ले लीजिए, उसमें 5 ml मिला लीजिए, उसके बाद पी लीजिए, ठीक है। अगर नहीं तो वैसे ही पी लीजिए, ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए। मतलब ये कंटिन्यू यूज कीजिए, डेफिनेटली आपको पुरानी से पुरानी खांसी की कितनी भी बड़ी समस्या हो, डेफिनेटली ठीक हो जाएगी, ठीक है। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर पूछ सकते हैं, मैं उसका डेफिनेटली आपको रिप्लाई दूँगा। थैंक यू सो मच।